बहुत ही आराम से इसने निकाल दिया। बहुत ही प्यार से इसने निकाल दिया है, बहुत ही बढ़िया प्यार से निकाल दिया। ठीक है भैया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पूरी वीडियो देखने के लिए। कल पूरी वीडियो आएगी, चैनल को सब्सक्राइब करिए, इसको लाइक करिए। सही है यार, ठीक है भैया, बहुत बहुत धन्यवाद। ये भैया चले गए हैं।